सब क्या देखना पड़ रहा है। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल इलेक्ट्रॉनिक्स बिंग। तो आज के इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा अकाया का एक टीवी है जो कि अल्ट्रा स्लिम टीवी है। तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम है मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। तो पावर दे दिया है मैंने यहाँ पे। तो पावर देने के बाद इसके अंदर पिक्चर और साउंड दो होता है। तो पिक्चर सही है, साउंड का प्रॉब्लम है यहाँ पे। तो नो साउंड प्रॉब्लम इन अकाया टीवी। तो इसके अंदर पानी से पीसीबी को धोने का क्या काम है वो आप देखने वाले हैं कि जब मैं इसको खोलूँगा इसके अंदर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं इसको डिटर्जेंट से धो रहा था। तो देखिए ये चालू हो चुका है। अकाया चाइना ब्रांड है। तो यहाँ पे AV1 AV2 इस तरीके से 2-3 सिलेक्शन कर सकते हैं आप। तो इस जो AV1 AV2 सिलेक्टर IC है उससे ये प्रॉब्लम है। तो मैं आपको दिखाता हूँ आगे रिपेयरिंग करके। ये जो रिपेयरिंग होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को पूरा देखते रहे तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक्स बिंग को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए मैं फटाफट इसको खोल लेता हूँ। इसके अंदर जितने भी स्क्रू हैं सबको मैं खोल लेता हूँ। खोलने के बाद इसके अंदर मतलब बहुत ही बुरा हालत है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट जम चुका है और एकदम इसको धोना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। तो सबसे पहले इसका जो एनोड है इस पर डिस्चार्ज कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे चार्ज स्टोर हो सकता है तो आपको शॉक लग सकता है। तो पावर को डिस्कनेक्ट करके कम्प्लीटली यहाँ पे एनोड का जो चार्ज है उसको डिस्चार्ज कर देना है। और उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे साफ़ कर लेता हूँ मैं। यहाँ पे धीरे धीरे करके बेसबोर्ड को भी निकाल लेता हूँ और पिक्चर टिप का जो गन है वहाँ पे थोड़ा सा साफ़ कर लेता हूँ और सभी कनेक्टेड को निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पे नो साउंड का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे कहाँ पे प्रॉब्लम है, स्पीकर ख़राब है या एम्पलीफायर में प्रॉब्लम है, एम्पलीफायर का पावर सप्लाई प्रॉब्लम है या एम्पलीफायर में ऑडियो सिग्नल जा रहा है, देखना पड़ेगा। बोर्ड का हालत देख के पता चल रहा है यहाँ पे काफ़ी मतलब ख़राब प्रॉब्लम ही होगा। बोर्ड मतलब इतना कचरा हो गया है, इसमें बहुत ज़्यादा धूल जम चुका है। तो मैं इसको साइड करके आपको बोर्ड का कंडीशन दिखाता हूँ। देखिए एकदम बहुत ज़्यादा धूल जम चुका है। तो इसको वॉश करना ही पड़ेगा, नहीं तो इस पर काम नहीं कर पाएंगे। एकदम हाथ में धूल जम चुका है। तो इसको थोड़ा सा ब्रश की मदद से धूल साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद थोड़ा सा आपको जो जिस चीज़ के लिए आपने क्लिक किया है वीडियो पे वही देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको पानी देखने को मिलेगा जिससे डिटर्जेंट और पानी से इसको धोऊँगा। ये सब क्या देखना पड़ रहा है सही में। तो यहाँ पे अच्छे से पानी से धो सकते। तो आपको क्वेश्चन होगा कि पानी से धो रहे हैं तो क्या कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा? नहीं, यहाँ पे जो कंडीशन है पानी से आपको अच्छे से पूरा जितना भी डस्ट है सबको धो लेना है। जितना भी यहाँ पे मॉइस्चर है सबको धो लेना है, मतलब कचरा है अच्छे से। आप साफ जल से भी धो सकते हैं, डिटर्जेंट से भी। अच्छे से धोने के बाद, पानी से अच्छे से धोने के बाद इसको 4-5 घंटे आपको धूप में सुखाना है फुल एकदम। इसके अंदर एक भी पानी का मतलब एटम भी नहीं रहना चाहिए, पूरा एकदम सूख जाना चाहिए। स्पेशली हॉरिजॉन्टल सेक्शन या एच आउट या फ्लाईबैक ट्रांसफार्मर के साइड में, क्योंकि वहाँ पे हाई वोल्टेज होता है DC और AC। तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छे से सुखाना है। तो इसको मैंने 3 घंटे धूप में सुखा लिया तो अच्छे से सूख गया है। तो उसके बाद मैंने इसको जो चेक किया तो इसके अंदर प्रॉब्लम पता चला। इसके अंदर जो ये देख सकते हैं UTC 2003 करके एक ऑडियो एम्पलीफायर यूज़ किया गया है। तो इसके अंदर एक मेन IC जो है और इसके साइड में देख सकते हैं CD करके छोटा सा IC है, वो आपका CD 4052। ये जो IC है ये आपका मेन AV1 AV2 इस तरीके से स्विचिंग कराता है। तो उसी में प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ऑडियो सिग्नल एम्पलीफायर IC तक नहीं पहुंच रहा था। तो मैं यहाँ पे एक चीप उपाय आपको बता रहा हूँ। जो पीछे RCA कनेक्टर है जहाँ पे ऑडियो लेफ्ट राइट इनपुट होता है, तो ये ऑडियो प्रोसेसर IC से जाके मेन IC से होके कंट्रोल होके ऑडियो एम्पलीफायर IC में जाता है। तो और यहाँ पे एक जो कैपेसिटर था उस पर भी थोड़ा सा मतलब लीकेज दिख रहा था हल्का हल्का। तो ग्लू गन से उसको सील कर दिया और इस बोर्ड में कुछ उतना दिक्कत नहीं लगा मुझे, क्लीन है। तो क्या किया, डायरेक्टली RCA जैक पीछे जो सेटअप बॉक्स से ऑडियो आ रहा है उसको ऑडियो एम्पलीफायर IC में डायरेक्ट दे दिया। तो यहाँ पे जो है आप टीवी से ऑडियो को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, फुल वॉल्यूम में ही चलेगा। आपको सेटअप बॉक्स के रिमोट से ही ऑडियो को कम ज़्यादा करना पड़ेगा। और बोर्ड में एक रेजिस्टेंस थोड़ा सा डैमेज दिख रहा है मुझे, तो चालू करके देखते हैं कोई दिक्कत करता है कि नहीं। वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डस्ट जम चुका था।
तो मैंने इसको मतलब यहाँ पे इनेबल जो ऑडियो आईसी होता है उसका एक म्यूट पिन होता है, तो नॉर्मली ग्राउंड कर देने पे वो म्यूट हो जाता है, तो इसको चालू करने के लिए इनेबल सिग्नल देना पड़ता है, आईसी से आता है, उसका भी दिक्कत हो सकता है। तो यहाँ पे इसका मतलब हार्ड जो पावर है वो इनेबल सिग्नल है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक वोल्टेज डिवाइडर बनाना है ग्राउंड और वीसीसी के बीच में। तो यहाँ पे एक 1K करके मैंने वोल्टेज डिवाइडर बनाया है, उससे मैंने यहाँ पे म्यूट पिन पे कनेक्शन कर दिया है। तो यहाँ पे एक इनेबल सिग्नल जो वोल्टेज है वो मिल जाएगा इसको, इससे कि ये ऑन रहेगा। और अब डायरेक्टली ये अभी होम थिएटर की तरह समझ सकते हैं, टीवी में वीडियो सिग्नल दे या ना दे, यहाँ पे टीवी में पावर दे के आप मोबाइल से या सेटअप बॉक्स से कहीं से भी ऑडियो देंगे तो ये बेहतरीन तरीके से ज़ोर से बजेगा। काफ़ी अच्छा साउंड है, काफ़ी अच्छे से बज रहा है, साउंड काफ़ी दमदार मिल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं खबर चला के दिखाया तो नॉर्मल जो टीवी सेट टॉप बॉक्स है उसमें ये ठीक हो चुका है कम्प्लीटली। मुझे लगता है आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहे। तो मिलता होगा अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।